আর এই মুহূর্তত আমি জানাম বিশ্বকাপ ক্রিকেটর ফাইনেলর প্রস্তুতির কিছু খবর। ফাইনেলত মুখামুখি হব ভারত অস্ট্রেলিয়া, আর এই ম্যাচখন সাবর বাবে এটা কোটি কোটি ভারতীয় ধীর অপেক্ষারে রয়ে আছে। দেওবারে আহমেদাবাদর নরেন্দ্র মোদী স্টেডিয়ামত হব বিশ্বকাপর খিতাপর যুঁজ। দুবারর চ্যাম্পিয়ন ভারত এবার হট ফেভারেট, কিন্তু পাঁচবারর চ্যাম্পিয়ন অস্ট্রেলিয়া সহজ প্রতিদ্বন্দ্বী নহয় নিশ্চয়ক। বিশ্বকাপের আরম্ভণিতে প্রথম দুখন খেলত পরাস্ত হওয়ার পিছত অস্ট্রেলিয়ায় ক্রমাগতভাবে আটখন খেলত বিজয় সাব্যস্ত করেছে। আর এক প্রকার চাবলে গেলে অস্ট্রেলিয়ায় সেই দুখন যে পরাজয় আর তার পিছরেরপরা কিন্তু উভতি চাবলগিয়া হওয়া নাই, খুব ভাল প্রদর্শন করে আহিছে। আর ফাইনেলত ইতিমধ্যে নিজের স্থান কালি সেমি ফাইনেলখন তিন উইকেট জয়লাভ করার পিছতে নিশ্চিত করলে অস্ট্রেলিয়ায়। সেমি ফাইনেলতো শক্তিশালী দক্ষিণ আফ্রিকাক শ্বাসরুদ্ধকর খেলখন পরাস্ত করে ফাইনেলত প্রবেশ করেছে ক্যাঙ্গুরু বাহিনী। আর দেওবারে রোহিত শর্মা বাহিনী আর পেট কামিংসর নেতৃত্ব অস্ট্রেলিয়ার মাজত ফাইনেল ভারত অস্ট্রেলিয়ার মাজত ফাইনেল অনুষ্ঠিত হব। টিম ইন্ডিয়া এবার বেটে বলে সকলো ফালে এবার উজলি আছে, শীর্ষ স্থানত আছে বেটে বলে, অপ্রতিরোধ হয়ে আছে ভারত এতালেকে। আর অপ্রতিরোধে ভারতে এবার তৃতীয়বারের বিশ্বকাপ জয় করব বলে আত্মবিশ্বাসী হয়ে আছে 1983 আর তারপর 2018 এই দুটা বছর। আর তারপর সেই দুবারর চ্যাম্পিয়ন টিম ইন্ডিয়া, তারপর টিম ইন্ডিয়ায় দেশের মাটির পুনের দেখিছে বিশ্বকাপ জয়ের সপন। আর এই সপন সার্থক হোক কোটি কোটি ভারতীয় মনত এয়াই আশা। এই মুহূর্ত 83 কপিল দেব আর 2011 মহেন্দ্র সিং ধোনির নেতৃত্বত বিশ্বকাপ জয় করেছিল ভারতে। এবার রোহিত শর্মায়ও দুর্দান্ত অধিনায়ক উচিত যে প্রদর্শন সেয়া বিশ্বকাপ জয়ের আশা উজ্জীবিত করে তুলিছে ভারতবাসীর। 2003 সনের জোহানেসবার্গর যি অস্ট্রেলিয়ার হাতত 125 রানত পরাস্ত হয়েছিল সেই ফাইনেলত কাপা জুড়ি আনব পৰা নাছিল টিম ইন্ডিয়ায়। এইবার সেই 20 বছর পুরনি সেই পরাজয়ের পুতক তোলার সময় যেন সমাগত রোহিত শর্মা বাহিনীর বাবে, ক্যাঙ্গুরু বাহিনীক এশিকনি দিবলে যেন সাজু হয়ে পড়েছে রোহিত শর্মা বাহিনী মেন ইন ব্লু। আর উল্লেখযোগ্য যে এইবারকে ধরে ভারতে চারিবার বিশ্বকাপের ফাইনেলত প্রবেশ করেছে। আর এবার বিশ্বকাপ জয় করলে অস্ট্রেলিয়ার পিছতে সর্বাধিকবার বিশ্বকাপ জয় করা দ্বিতীয়খন দেশ হয়ে পড়বে ভারত। অস্ট্রেলিয়া পাঁচবারর বিশ্ব চ্যাম্পিয়ন বা বিশ্বকাপ জয় করেছে। ভারত আর ওয়েস্ট ইন্ডিজে দুবারক বিশ্বকাপ জয় করেছে, ইংল্যান্ড আর পাকিস্তান লগতে শ্রীলঙ্কা এবারক বিশ্বকাপ জয় করেছে। এই মুহূর্তত আমি আহমেদাবাদেরপর এই গোটাই প্রস্তুতি সম্পর্কে পুনপটিয়াক কিছু কথা আমি দর্শকক জানাবলে যত্ন করম। আমার সাংবাদিক দীপিকা সংযুক্ত হয়েছে। দীপিকা, পেলে তো বতাইয়ে কেমা হল কেসা হে সানডে কো ফাইনালস হে অর এক বহুত হি হাই ভোল্টেজ ম্যাচ দেখনে কো মিলেগা কাপ কে লিয়ে জো করোড়ো ইন্ডিয়ান্স সারে অভি এক্সপেক্ট কর রহে কি কাপ আয়ে ভারত কে হাত। बिल्कुल, ये महामुकाबला और इस महामुकाबला का साक्षी अहमदाबाद बनने जा रहा है। और मेरे पीछे की जो तस्वीर है वो सारे दर्शकों को दिखा ऑस्ट्रेलिया से करेंगे हम चुकता और अपना नाम है शुभम गुप्ता। दो शब्द आपके न्यूज चैनल के लिए बोल देते हैं, ऑस्ट्रेलिया वालों को फाइनल में करेंगे हम छिन भिन। ऑस्ट्रेलिया वालों को फाइनल में करेंगे हम छिन भिन। और आप देख रहे हैं इस समय न्यूज 18। দীপিকা, কাফি ওহা কাফি সারা মাহল হি চেয়ার আপ হুয়া হুয়া হে আর ওহা পে আগর আর জো সিকিউরিটি ইন্তজাম কেসে কিয়ে গয়ে হে উস উস সিনারিও কে বারে মে ভি আগর আপ বাতায়ে তো।
बिल्कुल हिंदुस्तान का हमेशा सर रहेगा ऊंचा रहेगा सर, हिंदुस्तान का हमेशा ऊंचा रहेगा सर, हमारे प्रदेश की शान है बुलडोजर। स्टेडियम के बाहर आपने जिस पूछा कि यहाँ पे सिक्योरिटी के जो बंदोबस्त किया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं मैं एंट्री गेट बता रही हूँ और एंट्री गेट पे सिक्योरिटी है वो चाक चौबंद की गई है और साथ ही साथ अगर कोई अनहोनी ना हो तो उसके लिए भी आप देख सकते हैं मेडिकल जो सुविधा है वो सुविधा भी यहाँ को देखने को मिल रही है। साथों साथ कोई भी यहाँ पे एंट्री लेना चाहता है तो उसको अपना जो आई कार्ड है वो आई कार्ड जो BCCI एक्रेडिशन है वो दिखाना पड़ेगा, उसके अलावा उन्होंने अगर टिकट ली है तो वो दिखानी पड़ेगी। टीम है खासतौर पर पुलिस बंदोबस्त जो यहाँ पे है, जो लोकल पुलिस के आला अफसर है वो भी खास तौर पे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वो पूरी स्टेडियम के आसपास के जो एरिया है उसको भी कवर कर रहे हैं, कई सारे लोग हैं और साथ ही साथ कई सारी एजेंसी है वो एजेंसी ड्रोन के जरिए स्टेडियम के ऊपर नजर भी रख रही है। जैसे कि वहाँ जो सारे फैंस आपने जिन जिन फैंस से बात की सारे यही अपेक्षा कर रहे हैं कि जो 2003 में ना हम कर पाए वो इस बार होगा 20 साल बाद। बिल्कुल बिल्कुल, और खास तौर पे यही जो स्टेडियम है यही स्टेडियम कई सारे मैच के लिए माना जा रहा है कि कई सारे मैच के लिए यहाँ पे साक्षी हो चुका है और अहमदाबाद के लिए ये स्टेडियम, अहमदाबाद का ये स्टेडियम भारत टीम के लिए नया नहीं है और ऑस्ट्रेलिया की टीम की भी बात की जाए तो ऑस्ट्रेलिया की टीम में भी ये स्टेडियम है वो नया नहीं है। दोनों टीम के बीच खास तौर पे यहाँ पे 6 बार मैच हो चुके हैं, हालांकि उस वक्त यहाँ पे सरदार पटेल स्टेडियम नाम था, आज इसी स्टेडियम नाम नरेंद्र मोदी स्टेडियम है जहां पे फिर से एक बार 2023 में 19 नवंबर को महामुकाबला होने वाला है। इसी के चलते बने आप लोगों को देखिए यहां पे जिस तरीके से उत्साह दिख रहा है और इसी उत्साह के बीच नरेंद्र मोदी स्टेडियम में कई सारे लोग हैं, खासतौर पे VVIP कैटेगरीज के कई सारे लोग वो 2 दिन से यहां पे अहमदाबाद आ चुकेंगे और उसके साथ खासतौर पे 19 नवंबर को यानी कि संडे है, संडे के दिन कई सारे VVIPs है वो भी यहाँ पे आने वाले हैं और उसको लेकर के भी गेट की जो तैयारी है वो तैयारी कर दी है। आप जो अभी ये गेट देख रहे हैं वहाँ पे प्रेक्षण गण यानी कि जो ऑडियंस है वो यहाँ से निकलेगी और उसके साथ अगर बात की जाए गेट नंबर 2, 3 और 4 की तो 4 से टीम जाएगी, गेट नंबर 3 से VVIP लोग जाएंगे और गेट नंबर 2 है जहाँ पे स्टेडियम में पहुँचाने वाला जो सामान है वो वहाँ से जाएगा। अभी भी आप देख सकते हैं जो खासतौर पर स्टेडियम में काम कर रहे हैं वो टीम है, वो टीम यहाँ से निकल रही है गेट नंबर 1 से। आप आगे भी देखिए, अगर मैं कैमरा पर्सन वो टैली कर पाए तो देखिए आगे भी जो एंट्री है वो एंट्री में भी किस तरीके से अगर कोई भी टिकट लेके जाता है और टिकट लेके बाद उसको एंट्री करवानी है तो वहाँ पे भी 2 जगह पे खासतौर पे एंट्री के लिए भी कई सारे लोग हैं वो ये फॉलो कर सकते हैं, मतलब यहाँ से जाएंगे पहले उनको एंट्री यहाँ पे बतानी होगी उसके बाद आगे जाकर उनको फिर से एक बार है वो स्कैन कोड जो है टिकट का स्कैन कोड वो करवाना होगा और उसके बाद उनकी एंट्री हो पाएगी। तो इसी के ज़रिए खासतौर पे ये वेन्यू एक्सेस है वो कार्ड भी यहाँ पे गेट पे लगाया गया है, खासतौर पे जो भी लोग आते हैं वो साथ में अगर ब्लूटूथ लेकर आए हैं, मेरे जैसे ये डिजिटल वॉच है वो लेकर आए हैं तो ये सारी जगह है वो यहाँ पे निकाल देनी होगी। ये भी खासतौर पे नोटिफिकेशन कहीं ना कहीं यहाँ पे लगाया था लास्ट टाइम जब भारत पाकिस्तान का मैच था, कहीं ना कहीं ये भी नोटिफिकेशन 2 दिन में यानी कि कल शायद लग जाएगा। ये देखिए मेरे डाइनिंग और ये प्रोहिबिटन और रिस्ट्रिक्शन जो आइटम है वो यहाँ पे लगाई गई है जहाँ पे स्पष्ट लिखा गया है कि अगर मोबाइल और पर्स है तो वही ले जाएंगे, उसके अलावा कोई भी चीज़ है वो कोई भी यहाँ पे ले नहीं जा सकता। कई सारे लोग हैं वो यहाँ पे आए हैं, उनसे पूछने की कोशिश करेंगे कहाँ से आए हो आप और क्यों आए हो आज? बस ऐसे ही देखने के लिए आए, टीम को देखने के लिए। हाँ, टिकट मिली या नहीं मिली? नहीं मिली। अच्छा, मतलब मैच नहीं देखना? नहीं, मैच देखना है पर टिकट नहीं मिली है। मैच देख रहा है, टिकट नहीं मिली। कई सारे लोग ऐसे भी हैं और सिर्फ माहौल देखने के लिए भी कई सारे लोग हैं वो स्टेडियम में अभी शाम होने को आई है फिर भी पहुंच रहे हैं। बिल्कुल जी दीपिका, प्रैक्टिस सेशंस भी चल रही होगी टीम्स की? बिल्कुल बिल्कुल,
बिल्कुल, दो दिन खासतौर पे प्रैक्टिस सेशन को जो टाइम दिया गया है 2 से 5 का टाइम दिया गया है, लेकिन आज टीम लेट हुई थी और आज तकरीबन 3:30 से 4 बजे के आसपास टीम स्टेडियम पहुंची थी और उसके बाद अभी 6:30 बजे तक खासतौर पे टीम है वो स्टेडियम में रहेगी। उसके बाद का एक कार्यक्रम यहाँ पे है अहमदाबाद का, जो सबसे प्रधानमंत्री जी ने अटल ब्रिज का जो उद्घाटन किया था, तो वहाँ पे जाने वाली है टीम, ऐसी शक्यता है बीसीसीआई से। हालांकि अभी कोई जो स्टेटमेंट ऑफिशियल स्टेटमेंट आया है वो अभी तक आया नहीं, लेकिन ये अहमदाबाद का जो नगर निगम है उन्होंने तैयारी कर रखी है, अटल ब्रिज शायद टीम जाने वाली है और उसके बाद हो सके तो वो जो रिवर क्रूज है वो शुरू किया गया है पीछे दिवाली में, तो वो रिवर क्रूज में भी खास तौर पे टीम है वो डिनर करेगी ऐसा माना जा रहा है। तो जाहिर सी बात है दीपिका की अलग ही माहौल है इन दिनों अहमदाबाद में। धन्यवाद दीपिका हमें सारी तस्वीरें दिखाने के लिए। और क्या आम सांबादिक इतिम्य देखाले दीपिकाय देखाले जे नरेन्द्र मोदी स्टेडियम सम्मुख कि धरणर एटा परिवेश और स्टेडियम जदि आम भर जो किसु आम दृश्यांश देखा पारो सी देखा अक जत्न करम, किंतु एफाले मानु ठा খাইছে আজিৰে পৰাই আৰু তেওঁলোকে এই যে উৎসাহেৰে ৰৈ আছে যে টিম ইণ্ডিয়াই এইবাৰ কাপ আজৰি আনিব, খিতাপ এবাৰ দখল কৰিব। আৰু তেনেকৈ দেখা গৈছে যে ষ্টেডিয়ামৰ বাহিৰত ভিৰ আৰু বহুতে হয়তো ক'ৰবাত খেলুৱৈসকলক প্ৰেক্টিচ ছেশ্যনৰ সময়ছোৱাত দেখা পাব নেকি, এটা ঝলক হ'লেও দেখিবলৈ সক্ষম হ'ব নেকি, সেইখিনি লৈ আচলতে তেওঁলোকেও ক'ৰবাত নহয় ক'ৰবাত ফেনসকলেও অনুৰাগীসকলেও ৰৈ আছে। আৰু এয়াই চাবলৈ গ'লে স্পষ্ট এখন ছবি আহমেদাবাদৰ এতিয়া। সময়খিনিতে এটা বিৰতিৰ